हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आशा करते हैं आप सब बहुत बढ़िया होंगे। तो इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं अभी जो डी ट्रिपल्स बी ने पोस्ट कोड 44/21 LDC जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट इनका जो स्किल टेस्ट टाइपिंग टेस्ट का जो कंप्लीट शेड्यूल जारी कर दिया गया है। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि कितनी मल्टीपल शिफ्टों में यहाँ पे एग्ज़ाम होगा, टाइपिंग टेस्ट किस हिसाब से होगा और एडमिट कार्ड जो है कैंडिडेट कब तक हमें देखने को मिलेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर ये 7 तारीख का आपको नोटिस दिख रहा है और यहाँ पर वेन्यू भी बता दिया है कि यहाँ पर जो है आपका दिल्ली स्किल एंड एंटरप्रेन्योरशिप यूनिवर्सिटी भाई परमानंद DSU शकरपुरा कैंपस सेकंड। तो यहाँ पर जो कि निर्माण विहार मेट्रो के पास में है। यहाँ पर जो है आपका स्किल टेस्ट यानी कि टाइपिंग टेस्ट होगा और यहाँ पर कंप्लीट एग्ज़ाम डेट दे दी है। यहाँ पे आपका पोस्ट कोड लिख दिया है 44/21 जूनियर सेक्रेटरीट। तो यहाँ पर 5 नवंबर से जो है आपके एग्ज़ाम टाइपिंग टेस्ट जो है 5 नवंबर से स्टार्ट होगा और एक पर डे यहाँ पर जो है 3 शिफ्ट होंगे। यहाँ पर कंप्लीट ये टाइम दे दिया है, हर दिन जो है आपके 3 शिफ्ट होंगे। और यहाँ पर रिपोर्टिंग टाइम देखा जाए फर्स्ट वाली शिफ्ट 9 से लेकर 9:30 तक रहेगी। ये आपका रिपोर्टिंग टाइम होगा यानी कि एंट्री टाइम रहेगा इसका, जो आपको वहाँ पे एंट्री अलाउ नहीं करेंगे। तो 9 से 9:30, 11:30 से 12, और जो थर्ड शिफ्ट होगी उसमें 1:30 बजे से लेकर 2 बजे तक। और यहाँ पे एग्ज़ाम जो आपका फर्स्ट शिफ्ट का 10 बजे स्टार्ट हो जाएगा, सेकंड शिफ्ट का 12:30 बजे, और जो थर्ड शिफ्ट होगी उसका 2:30 बजे आपका जो है एग्ज़ाम यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा। और टोटल करके 5 को 6, 12, 13, 19, 20, 26, 27, 3 और 4, यानी कि टोटल जो है यहाँ पे आप डेट देख लेना। और टोटल 10 दिन यहाँ पे एग्ज़ाम चलेंगे और हर दिन जो है आपके 3 शिफ्ट होंगे, यानी कि 30 शिफ्टों में जो यहाँ पे आपके एग्ज़ाम होने वाले हैं। और हम देख लेते हैं एडमिट कार्ड जो है आपका कब तक आएगा। तो यहाँ पर जो है लिखा हुआ है एडमिट कार्ड के लिए, और तो जो कैंडिडेट मे डाउनलोड देयर ई एडमिट कार्ड फ्रॉम दी अबव मेंशन पोस्ट कोड विद इफेक्ट फ्रॉम। तो 31 अक्टूबर से लेकर के जो है 4 नवंबर के बीच में जो है आप, यानी कि 31 अक्टूबर का आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा। उस दिन आप देख लेना कि आपका जो है कौन किस दिन में और कौन सी शिफ्ट में, फर्स्ट सेकंड थर्ड में किस में जो है आपका टाइपिंग टेस्ट होने वाला है। और तो ये आपको तो लगे 31 तारीख को आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा। और जो यहाँ पर रूल है टाइपिंग के लिए, 35 वर्ड्स जो है पर मिनट है इंग्लिश के लिए, और 30 वर्ड्स है यहाँ पर हिंदी के लिए। तो ये देख लिया आपने, 35 इंग्लिश में और जो है हिंदी में यहाँ पे 30 है। तो उस हिसाब से आपकी प्रैक्टिस होनी चाहिए। और जो स्किल टेस्ट है VH VA कैंडिडेट्स, इनका जो है स्केड्यूल अलग से जारी होगा, इनके साथ नहीं होगा, उनका जो है अलग से स्केड्यूल जारी होगा। कहाँ पे होगा वो सब यहाँ पे आपको बता दिया जाएगा। तो दोस्तों ये अपडेट थी, और इसका ही जो है आपको PDF मिल जाएगी कमेंट सेक्शन में। आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे जाकर के आप जो है ये PDF भी डाउनलोड करके देख सकते हो। दोस्तों ये अपडेट थी। तो और इसी के साथ जो अभी TGT की डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन रिगार्डिंग है, उसके रिगार्डिंग भी एक वीडियो आ जाएगी। और 32/21 स्पेशल एजुकेटर उनके भी जो है DV होने वाले नवंबर में, तो उसके लिए भी एक जो है वीडियो आ जाएगी। तो इसी के साथ मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।